अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि फ्रीज़र का जो थर्मोस्टेट है वो टेम्परेचर है उसको किस पॉइंट पे आपने रखना है। साइकिल है इसका 0 से 7 तक है। ठीक है, 7 वो पॉइंट है जिस पे हमारा फ्रीज़र फुल कूलिंग करेगा। 35 से अबव टेम्परेचर होगा तो ये ज़्यादा कूलिंग करेगा 7 पॉइंट पे। 6 भी इसमें शामिल है। ठीक है, उसके बाद आप देख रहे हैं ये है 5, ये एरो 5 के सामने आ गया है। ये 5 टेम्परेचर हमने उस वक्त रखना है जब का जो एटमॉस्फेयर है वो 30 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड हो। ठीक है, इसमें 5 भी आ जाता है और 4 पॉइंट भी इसी में ही शामिल है। ये देखें अब चल रही है फ्रीज़र। जैसे ही हमने इसको पीछे लेके आना तो ये ट्रिप कर जाना है। बाहर का टेम्परेचर हो 15 से 30 के दरमियान तो हमने इसको रखना है 3। इसमें आप कोई भी पॉइंट पे रख सकते हैं इसको आप। इसके अलावा जब आप 1 और 2 पॉइंट वो हैं जब आपका 15 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर हो। जैसे ही इसको 2 पे लेके आया हूँ इसका पॉइंट, तो फ्रीज़र हमारा बंद हो चुका है अभी। और इस पे जब हमारा 15 डिग्री तक टेम्परेचर हो बाहर का तो हमने इसको इस 2 पॉइंट पे चलाना है। 0 वो है जिस पे हमारा फ्रीज़र बिल्कुल बंद हो जाएगा और 1 2 वो पॉइंट है जिस पे हमारा फ्रीज़र बहुत ही कम कूलिंग करेगा।